हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। बहुत दिन के बाद फिर एक पोर्क बैम्बू शूट्स को लेके आ गया हम। आज ये बैम्बू शूट्स और मिर्ची का पत्ता जो है ना, इसी के साथ बना के रेडी करके रखा हुआ है। तो अभी इसी के साथ आज का वीडियो बनाएगा हम। तो चलिए खाना खाते समय थोड़ा प्रे कर लेता हूँ। तो बारिश का मौसम है, बारिश आ रहा था तो अभी थोड़ा रुक गया है, इसलिए जल्दी जल्दी अभी खा लेता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो खाना जो है वो तो इंट्रो तो आप लोग देख लिया वीडियो में, तो चलिए शुरू करता है वीडियो को। पहले ये पोर्क का ग्रेवी यहाँ पे बॉईल किया हुआ है पोर्क ना, इसका ग्रेवी थोड़ा डाल लेता हूँ। तो चलो शुरू। सुर भी हाला कर रहा है, फिर भी इग्नोर करो, ये सब नेचुरल होता है ना। बारिश आ रहा है ना, बारिश का मौसम है, मच्छर इतना काट रहा है हमको।
पूरा पेट फुल हो गया, बहुत टेस्टी था। बहुत दिन के बाद खा लिया ना, बहुत अच्छा से खा लिया। और इससे ज़्यादा थोड़ा भी होने से भी ना नहीं खा पा रहा था, पूरा ठीक ठाक हो गया। तो चलिए, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए सभी को थैंक यू। और अगर वीडियो को अच्छा लगने से प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, बाय।